ऑलराइट ठीक है. सो गुड इवनिंग एवरीवन. सो टुडे वी विल कंटिन्यू आवर डिस्कशन विद नंबर सिस्टम. लेट अस क्विकली रिकैपिचुलेट व्हाटएवर वी हैव डन टिल नाउ. वी स्टार्टेड विद नंबर सिस्टम. वी स्टार्टेड विद द काउंटिंग. देन वी मूव टू स्टार्टेड विद इवन नंबर्स, ऑड नंबर्स, एंड देन वी मूव टिल रियल नंबर्स. एंड Among this, among the real numbers, we have already studied rational numbers. Rational numbers क्या होते हैं, क्या नहीं होते, कौन से numbers rational numbers होते हैं, ये सारी चीजें we have studied. But we have also studied something about irrational number, कि भाई irrational number क्या होता है. These things we have already done. But today in this class, see, then we read about the classification, then we read about rational numbers in little bit detail. We read about terminating and repeating and terminating decimals. Then we came to know which numbers are terminating, which numbers are non-terminating. आप सिर्फ और सिर्फ हमारे fraction को देख के how are you supposed to tell without using your pen that whether this number will have a terminating decimal expansion or will it have a non-terminating decimal expansion. These are all the things we have done. Then what happened is we learned about the this representation of a number on the number line. We learned about how to represent a rational number on a number line. We also learned about the insertion of 2, 3, 4, 5, n number of rational numbers between two given numbers. So then we also learned about the magnification technique. The magnification technique means if I'm having a non-terminating and repeating number and I want to represent it till four places of decimal or five places of decimal, how I'm supposed to do it. And this technique was called as the magnification technique. This is what we did, and we learned to represent the numbers. Then we learned how to express a number into p by q form. We saw the formulas, we saw the technique, we did different type of examples. Then we learned if I'm supposed to insert three rational numbers between two given number, five rational numbers between two given numbers, so how am I supposed to do that. Then there was a check your progress, the exercise which contained some questions. We have discussed these questions in the questions in which you had doubt. We had discussed these questions as well. Then what happened is we started with our discussion of irrational numbers. We came to know which numbers are called as irrational number in a layman's language. If I'm supposed to define irrational number, so what I can say is a number which is not irrational is called as an irrational number. But layman's language will not always work. You have to be technical also. So if you want to go with technical terms, what you have to say is a number whose decimal expansion is neither terminating nor terminating and repeating, nor not terminating and repeating. Such type of numbers are called as irrational numbers. Then we read that root 2 is an irrational number. Then we also learned how to insert a rational number between two given numbers. So ye sari cheezon ko hum logon ne padha tha. Then we also learned how to, the geometrical representation of a rational number on this geometrical representation of rational and irrational number on number line. About the rational numbers we had already learned. About irrational numbers we are using this method. अब यहाँ पे बात ये आती है, एक सवाल ये उठ सकता है कि सर हम लोगों ने रैशनल नंबर को जब सक्सेसिव मैग्नीफाई किया था, दैट टेक्निक कैन आल्सो बी यूज्ड टू रिप्रेजेंट से इफ आई वांट टू रिप्रेजेंट 1.414, सो आई कैन आल्सो डू इट लाइक दिस कि सर 1.414 जो हुआ इट विल लाई बिटवीन 1.4 एंड 1.45. Then it will lie between 1.40 and 1.42. इस तरीके से हम कर सकते हैं. Successive magnification technique can be used here also. Then why we did that method? Because see, the reason is very simple. In that method, what we did is we represented up to 3, 4, 5 places of decimal. Here, that length, although I can't measure it with my scale, but that length is the exact value of root 2.
That length is the exact value of root 2. We are not doing any approximation. मुझे exact value बता, I will represent it. तो that length is the exact value of root 2. ठीक है. इसके बाद फिर कुछ questions हम लोगों ने किए थे. Then we learnt about the two methods of representation. How to represent any number on a number line. Then what happened was I gave you some homework. Check your progress. तो अब इसमें अच्छा इससे पहले before beginning this check your progress, I want to discuss something with all of you. Although this is a question of class 10th, when you will come in class 10th, we will deal with this in bit detail. But currently here also the thing is to be discussed. एक बार discuss कर लेते हैं यहाँ पे, कोई problem नहीं है. बेटा हम लोगों ने क्या पढ़ा था, हम लोगों ने ये पढ़ा था कि रूट टू इज एन इरेशनल नंबर. ये मैंने बोला, आपने सुना. बट द थिंग इज सर, व्हाट इज द प्रूफ, हाउ एम आई सपोज टू बिलीव कि रूट टू इज एन इरेशनल नंबर. वेरी गुड क्वेश्चन, वेरी गुड, ब्रिलियंट. बट दिस क्वेश्चन, सी लेट मी अगेन टेल यू, दिस क्वेश्चन विल कम इन फ्रंट ऑफ यू इन क्लास 10th ऑल्सो. ठीक है, दसवीं में भी हम सेम टॉपिक पढ़ेंगे कि प्रूव दैट रूट टू इज एन इरेशनल नंबर. बट सिंस इट इज गिवन, लेट अस डिस्कस इट. एनसीईआरटी में जो आप एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है अबाउट रूट टू बीइंग एन इरेशनल नंबर, दैट इज आई डोंट नो व्हाट टाइप ऑफ एक्सप्लेनेशन दे हैव गिवन. ये ओनली दे कैन अंडरस्टैंड. दे हैव टेकन समथिंग, दे हैव टेकन सम अजम्पशन, बट हाउ दे हैव प्रूव्ड I was not able to understand. But the same NCERT in class 10th, they have given a very good explanation for this. So what we will be doing is we will be going with that explanation. Although in class 9th, nobody is going to ask you whether this root 2 is an irrational, prove that root 2 is an irrational number. But if someday, somehow somebody asks, to usko bata dena kya problem hai. ठीक है, पहली चीज ये. दूसरी चीज ये, इस प्रूफ को जानने से पहले हमें दो चीजें जाननी पड़ेगी. पहली चीज तो ये जाननी पड़ेगी कि देयर इज अ वे ऑफ कॉन्ट्राडिक्शन. सपोज करो मैं अभी आपसे बोलूं कि प्रूफ दैट इट इज नाइट, प्रूफ दैट इट इज डे. अगर मैं आपसे ये बोलता हूं कि प्रूफ करो कि अभी दिन के 3:30 या 3:35 या 3:40 जितना भी टाइम हो रहा हो, अभी दिन के 3:40 हो रहे हैं, तो इसको प्रूफ करने का एक तरीका होता है जिसको हम बोलते हैं कॉन्ट्राडिक्शन मेथड. अब ये कॉन्ट्राडिक्शन मेथड क्या होता है, कॉन्ट्राडिक्शन मेथड ये होता है कि हम ऐसा बोलेंगे, लेट अस सपोज दैट इट इज नाइट. जो बोल रहा है उसका उल्टा मान लो. हमसे प्रूफ करने के लिए बोला है कि प्रूफ दैट दिस इज डे, तो हम ये बोलेंगे लेट अस सपोज दैट इट इज नाइट. ठीक है सर, नाइट मान लिया. अब नाइट की 3-4 प्रॉपर्टीज बता दो. नाइट की पहली प्रॉपर्टी क्या होती है, द सन सेट्स इन द नाइट, द सन इज नॉट विजिबल इन द नाइट. ये एक प्रॉपर्टी होती है नाइट की. ऐसा तो कहीं नहीं होता एक्सेप्ट इन नॉर्वे कि द सन इज ऑल्सो विजिबल इन द नाइट. वैसे नॉर्वे में भी सन विजिबल नहीं होता. नाइट का मतलब ही होता है कि दैट टाइम वेन द सन इज नॉट विजिबल. नॉर्वे में दिन और रात 6-6 महीने के होते हैं. तो वॉट वी विल से दैट since there is no cloud and the sun is visible, this happens only in daytime. Therefore, my contradiction that currently it is night is wrong. Hence, this is day. ठीक है, बात समझ में आ गई. उसी तरीके का प्रूफ हम लोग यहाँ करेंगे. हमें ये प्रूफ करना है कि आई हैव टू प्रूव दैट रूट टू इज एन इरेशनल नंबर. हम ये मान के चलेंगे कि चलो मान लिया भाई रूट टू इज ए रैशनल नंबर. ठीक है, रूट टू इज ए रैशनल नंबर. उसके बाद हम कुछ ऐसी क्रियाएं करेंगे, कुछ ऐसे ऑपरेशंस करेंगे, कुछ ऐसे फंडामेंटल ऑपरेशंस करेंगे जिससे हम ये प्रूफ कर पाएंगे कि रूट टू इज एन इरेशनल नंबर. रूट टू इज नॉट ए रैशनल नंबर. एंड इफ इट इज नॉट ए रैशनल नंबर, इसका मतलब क्या हुआ, इट विल बी एन इरेशनल नंबर. ठीक है, ये तो हुआ हमारी वे ऑफ थिंकिंग, हाउ आई एम गोइंग टू अप्रोच दिस क्वेश्चन. ये तो एक चीज हो गई. दूसरी चीज क्या हुई कि सर एक चीज और है समझने की कोशिश करना. सपोज करो आई एम राइटिंग अ नंबर 36
आई एम राइटिंग अ नंबर 36. तो यहाँ पे एक प्रॉपर्टी होती है, वो प्रॉपर्टी ये होती है कि इफ अ नंबर इज ए फैक्टर ऑफ, इफ ए नंबर से ए इस 36 का एक फैक्टर है 2, ठीक है, इस 36 का एक फैक्टर है 2, तो इफ 2 इज ए फैक्टर ऑफ 36 देन 2 विल आल्सो बी ए फैक्टर ऑफ रूट ओवर 36 व्हिच इज इक्वल टू 6. क्या बोला मैंने अभी मुझे पता है आप लोग क्या पूछने वाले हो, तो पहले मुझे कंप्लीट कर लेने देना उसके बाद पूछना. इफ 2 इज ए फैक्टर ऑफ 36 देन 2 इज ऑल्सो अ फैक्टर ऑफ रूट ओवर 36 विच इज इक्वल टू 6, ठीक है. अगर 2 36 का फैक्टर है तो 2 जो है 2 इज ऑल्सो ए फैक्टर ऑफ रूट ओवर 36 विच इज इक्वल टू 6. नाउ माई डियर फ्रेंड्स, दिस इज नॉट वैलिड फॉर ऑल द फैक्टर्स. इसके सारे फैक्टर्स कौन कौन से हैं? इसके सारे फैक्टर 36 के सारे फैक्टर्स कौन कौन से? 1 है, 2 है, 3 है, 4 है, 4 है, देन 6 है, देन 12 है, देन 36 है. दिस फंडामेंटल इज नॉट वैलिड फॉर ऑल द फैक्टर्स. कुछ फैक्टर्स के लिए अपवाद है. फॉर एग्जाम्पल, इफ 4 इज ए फैक्टर ऑफ 36 देन 4 इज नॉट ए फैक्टर ऑफ रूट ओवर 36, ठीक है. यहाँ पे ये एक there is a contradiction, but we don't have to deal with all the factors. This is for one of the factors. कई सारे factors के लिए ये true होता है, but कुछ factors के लिए ये true नहीं होता है. For example, 12 is a factor of 36, but 12 is not a factor of 6. ठीक है. तो it is not true for all the factors, but yes, it is true for some of the factors. ठीक है. तो ये चीज, इस चीज को याद रखना. We are going to use this funda here. चलो, now let us try to do the proof. आवाज आ रही है मेरी? क्योंकि आप लोग का कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है. Am I audible? Yes, sir. ठीक है. Yes, sir, you are audible. ठीक है, चलो. Yes, sir. Okay, thanks for confirmation. Now let us try this proof. सबसे पहले हम क्या करेंगे? First of all, what I will do is let us assume that root 2 is a rational number. हमने assume कर लिया कि sir root 2 जो होता है वो एक rational number होता है. अब हमने पढ़ा था, क्या पढ़ा था सर, कि एक रैशनल नंबर ऐसा, रैशनल नंबर कैन बी एक्सप्रेस्ड इन टर्म्स ऑफ पी एंड क्यू, पी डिवाइडेड बाय क्यू, वेयर पी एंड क्यू आर कोप्राइम. कोप्राइम का मतलब क्या होता है? नाउ हियर दिस लाइन बिकम्स हाईली इंपॉर्टेंट. कोप्राइम का मतलब क्या होता है? कि इनका जो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है, दैट इज 1. ठीक है, इस लाइन को याद रखना. वी विल यूज दिस लेटर. अब रूट टू इज इक्वल टू ए बाई बी है, तो हम क्या करेंगे? काम करते हैं, ऐसे तो कुछ मिल नहीं रहा है, स्क्वायर कर देते हैं दोनों तरफ. तो 2 विल बी इक्वल टू ए स्क्वायर अपॉन बी स्क्वायर. कर दिया मैंने दोनों तरफ स्क्वायर किया, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में कर सकता हूँ. मैं सेम ऑपरेशन लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड में कर सकता हूँ. तो रूट टू बिकम्स रूट टू स्क्वायर इज इक्वल टू ए अपॉन बी स्क्वायर, और ए स्क्वायर will be equal to 2 times of b square. कैसे आया सर? क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया. a square is equal to 2 times of b square. That means अब a square is equal to 2 multiplied by b square. इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब ये है सर कि a square is a multiple of, a square is a multiple of 2. तो ए स्क्वायर अगर 2 का मल्टीपल है, तो सर ऑब्वियस सी बात है ए जो होगा वो भी 2 का मल्टीपल होगा. अगर ए स्क्वायर 2 का मल्टीपल है, तो ए जो होगा वो भी 2 का मल्टीपल होगा. तो लेट नाउ यहां से इंपॉर्टेंट है. देखो, नॉर्मली जब हम लोग ये प्रूफ लिखते हैं, यहां तक तो हमें ध्यान रहता है, उसके आगे हम कंफ्यूज हो जाते हैं. उसके आगे क्या करना है? जब हमने लिख दिया कि ए स्क्वायर 2 का मल्टीपल होगा, डेट मीन्स ए इज ऑल्सो ए मल्टीपल ऑफ 2. अब हम एक काम करते हैं, अगर ए 2 का मल्टीपल है, तो ए स्क्वायर की जगह ए इज इक्वल टू 2 टाइम्स ऑफ सी लिख दिया, वेयर सी इज सम अदर नंबर.
कोई दूसरा नंबर है सी जिसके बारे में मुझे नहीं पता, तो सी इज सम अदर नंबर, तो ए स्क्वायर विल बी इक्वल टू 4 टाइम्स ऑफ सी स्क्वायर, ए स्क्वायर विल बी इक्वल टू 4 टाइम्स ऑफ सी स्क्वायर। तो यहां से हम क्या करेंगे, ए स्क्वायर इज इक्वल टू 4 टाइम्स ऑफ सी स्क्वायर आया था, और पहली वाली इक्वेशन से मुझे क्या मिला था, बी स्क्वायर इज इक्वल टू 2 टाइम्स ऑफ सी स्क्वायर, 2 टाइम्स ऑफ सॉरी ए स्क्वायर वाज इक्वल टू 2 टाइम्स ऑफ बी स्क्वायर, ये हमें पहली वाली इक्वेशन से मिला था। दोनों जगह मुझे ए स्क्वायर की ही वैल्यू मिल रही है, आई विल इक्वेट बोथ ऑफ देम, सो व्हाट आई एम हैविंग 2 टाइम्स ऑफ बी स्क्वायर इज इक्वल टू 4 टाइम्स ऑफ सी स्क्वायर, सो फाइनली आई एम गेटिंग बी स्क्वायर इज इक्वल टू 2 सी स्क्वायर। यहां से मुझे क्या मिला, बी स्क्वायर इज इक्वल टू 2 सी स्क्वायर, दैट मीन्स बी इज ए मल्टीपल ऑफ 2, दैट मीन्स बी स्क्वायर दैट इज 2 इज ए बी स्क्वायर इज ए मल्टीपल ऑफ 2, और आई कैन ऑल्सो से दैट बी इज ऑल्सो ए मल्टीपल ऑफ 2, क्यों, यूजिंग द सेम लॉजिक दैट वी डिस्कस्ड, दैट मीन्स बी स्क्वायर इज ए मल्टीपल ऑफ 2, और आई कैन ऑल्सो से दैट बी इज ए मल्टीपल ऑफ 2। अब सुनो, यहां तक हो गया, अब हमारे लिखने का पार्ट खत्म, अब हमारे समझने का और समझाने का पार्ट शुरू। मैंने बोला कि मेरा ए जो है दिस इज ऑल्सो ए मल्टीपल ऑफ 2, मल्टीपल ऑफ 2, ठीक है, और अभी अभी मैंने प्रूव किया कि सर माय बी इज ऑल्सो ए मल्टीपल ऑफ 2। इससे मुझे क्या मिला, इससे मुझे ये मिला कि जो मेरा कॉन्ट्राडिक्शन, जो मेरा एजम्पशन था कि ए एंड बी आर को प्राइम, दिस इज इनकरेक्ट। मेरा जो एजम्पशन था कि रूट टू इज ए रैशनल नंबर एंड ए एंड वेयर एंड रूट टू कैन बी एक्सप्रेस्ड एज a upon b where a and b are co-prime, this assumption is my incorrect, क्योंकि a और b तो co-prime आ नहीं रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि the assumption that root 2 is a rational number is incorrect, therefore root 2 will be an irrational number, क्योंकि हमने पढ़ा था एक number या तो rational हो, एक real number या तो rational हो सकता है या तो irrational हो सकता है, और अभी हम बात यहाँ पे रियल नंबर्स की ही कर रहे हैं, तो सो वी विल बी टॉकिंग ओनली अबाउट द रियल नंबर्स, सो अ रियल नंबर कैन बी इधर रैशनल और इरेशनल। नाउ सिंस रूट टू इज नॉट ए रैशनल नंबर, देयरफॉर रूट टू विल बी एन इरेशनल नंबर, ठीक है। फ्रॉम 1 एंड 2 ए एंड बी हैव एटलीस्ट 2 एज ए कॉमन फैक्टर, बट दिस कॉन्ट्राडिक्ट्स द फैक्ट that a and b are co-prime, हमारा जो fact था वो contradict हो गया, that means root 2 is an irrational number। ये वही बात हो गई कि सर सूरज तो दिन में उगता है, और चूंकि अभी हमने ऐसा माना था कि अभी रात है और रात में तो सूरज उगता नहीं है, इसका मतलब ये हमारी assumption की this is a रात is wrong, that means this is daytime, ठीक है, this is what we have done in this explanation. I hope the explanation is clear to all of you. If anybody has any doubt, please ask. If you have any doubt, sir, please. हाँ बताइए. Sir, can you repeat the B B means how did you prove that? B part you want. You want me to repeat? ठीक है. देखो, ये तो समझ में आ गया था कि A square is equal to 2 B square. ये बात समझ में आई थी? Yes, sir. ये बात समझ में आ गई थी कि a इज इक्वल टू 2 टाइम्स ऑफ c? यस सर। ठीक है, जब a इज इक्वल टू 2 टाइम्स ऑफ c किया था बेटा, तो अब देखो a इज वाज इक्वल टू 2 टाइम्स ऑफ c, दोनों तरफ स्क्वायर करते, तो आई एम हैविंग a स्क्वायर इज इक्वल टू 4 c स्क्वायर, लेट दिस बी इक्वेशन नंबर 2। इक्वेशन नंबर 1 क्या आई थी, a स्क्वायर इज इक्वल टू 2 टाइम्स ऑफ b स्क्वायर, से यस और नो? राइट हैंड साइड, सो व्हाट आई एम गेटिंग 2 टाइम्स ऑफ बी स्क्वायर इज इक्वल टू 4 टाइम्स ऑफ सी स्क्वायर, दैट विल गिव मी बी स्क्वायर इज इक्वल टू 2 सी स्क्वायर, दिस गिव्स मी दैट बी इज ए मल्टीपल ऑफ 2, ठीक है बेटा, आई होप समझ में आया। yes, अभी yes, समझ में आ गया। ओके,
Somebody else was asking the doubt, please ask. कोई और कुछ पूछ रहा था, प्लीज पूछिए. मान पूछिए. No sir, I was just telling yes. Okay, नहीं बीच में कोई किसी ने कुछ बोला था, excuse me sir करके. चलो ठीक है, anyways. ठीक है, so this is how the proof is to be done. ठीक है, चलो ये proof तो हो गया हमारा. ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं. ठीक है, एक सेकंड, कोई कुछ बोलना चाह रहा है क्या? सर, ए बिट लाइक प्रूविंग अ रिवर्स साइकोलॉजी रॉन्ग. रिवर्स साइकोलॉजी, पता नहीं, मैंने तो ये नहीं सुना था. एनीवेज, चलो अब आ जाओ कुछ क्वेश्चंस पे. अच्छा सुनो, दिस सेम लॉजिक कैन बी यूटिलाइज इफ यू वांट टू प्रूव दैट रूट थ्री इज एन इरेशनल नंबर. द सेम लॉजिक कैन बी यूज्ड हियर. अगर आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाए, सपोज एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि लिखो एक क्वेश्चन. इट इज गिवन दैट रूट टू इज एन इरेशनल नंबर. Full stop. Prove that 2 plus root 3 is also an irrational number. It is given that, I'm repeating the question. It is given that root 2 is an irrational number. Then what you have to do is, you have to prove that 3 plus root 2 कर दो. 2 प्लस रूट टू से कंफ्यूजन होगा. 3 प्लस रूट टू कर दो. प्रूव दैट 3 प्लस रूट टू इज ऑल्सो एन इरेशनल नंबर. कम ऑन, ट्राई. इट इज गिवन दैट 2 प्लस रूट टू इज एन इरेशनल नंबर. Now you have to prove that 3 plus root 2 is also an irrational number. Come with your logic. So what we have done is, let me quickly recapitulate. हमें ये प्रूफ करना था कि 3 plus root 2 is a rational number. So what I will do is, let 3 plus root 2 is a rational number and it is being given by A upon B. Now what I will have, I will transfer this 3 to this side. So root 2 is equal to A upon B minus 3. अब देखो, ध्यान से देखना, फिर से समझा रहा हूँ. ये जो A upon B है, ये एक rational number है. क्यों एक रैशनल नंबर है सर? दिस इज व्हाट आवर अजम्पशन इज, दैट ए अपॉन बी इज एन रैशनल नंबर एंड दिस 3, वी नो दैट दिस 3 इज ए रैशनल नंबर. और ये हमें पता है कि रूट 2 जो है वो एक इरेशनल नंबर है. ऐसे कैसे पता है सर? ध्यान से देखो क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ था. यूजिंग द फैक्ट दैट रूट 2 इज एन इरेशनल नंबर, प्रूव दैट 3 प्लस रूट 2 इज ऑल्सो एन इरेशनल नंबर. नाउ वी नो दैट अ रैशनल नंबर, डिफरेंस ऑफ टू नंबर्स कैन नेवर बी इक्वल टू, एंड डिफरेंस ऑफ टू रैशनल नंबर्स कैन नेवर बी इक्वल टू ए इरेशनल नंबर. देयरफॉर आवर अजम्पशन इज रॉन्ग. यहाँ पे ये बात हमें लिखनी पड़ेगी. क्या, कौन सी बात लिखनी पड़ेगी? ये लिखना पड़ेगा कि सिंस डिफरेंस ऑफ टू रैशनल नंबर्स cannot be irrational, therefore our assumption is incorrect. या इनकरेक्ट लिख दो या रॉन्ग लिख दो, इनकरेक्ट लिखना थोड़ा ज्यादा अच्छा लगता है. देयरफॉर आवर अजम्पशन इज इनकरेक्ट एंड 3 प्लस रूट 2 इज एन इरेशनल नंबर. एंड 3 प्लस रूट 2 इज एन इरेशनल नंबर. दिस इज हाउ
यू आर सपोज टू राइट दिस. बात समझ में आ गई सभी लोगों को? से यस और नो. यस सर. ठीक है, सो दिस इज हाउ यू आर सपोज टू डू दिस. सो शैल आई इरेज दिस? इरेज कर दो. यस सर. चलो ठीक है, इरेज कर देते हैं. चलो लेट अस इरेज दिस. ओके, सेकेंड एंड थर्ड, थर्ड एंड फोर्थ, सेकेंड वाला फोर फाइव. नॉट ए रैशनल नंबर मतलब यू हैव टू टेल मी विच ऑफ द फॉलोइंग आर इरेशनल नंबर्स. यार सेकेंड कैसे इरेशनल नंबर लग रहा है यार? ये तो 0.45 बार है. दिस इज 0.45 बार दिस नंबर. थर्ड एंड फोर्थ वंस आर इरेशनल. थर्ड एंड फोर्थ वन, यस थर्ड इज डेफिनेटली एन इरेशनल नंबर. फोर्थ वाला 5 1 5 5 1 5, यस फोर्थ वाला भी इरेशनल नंबर है. एंड व्हाट अबाउट फिफ्थ वन? सोच लो, गलत नहीं बोलना. यस सर, 0 1 2 3 4 बार. सोच लो बेटा, गलत मत बोलना. गलत बोलोगे नंबर कटेंगे. ठीक है भाई, दिस इज एन इरेशनल नंबर, दिस इज एन इरेशनल नंबर, दिस इज ए रैशनल नंबर, दिस इज ए रैशनल नंबर, दिस इज ए रैशनल नंबर. ठीक है, गुड, एग्रीड. Let us move to the next question. Find two irrational numbers between root 5 and root 6. आसान सा सवाल है, जल्दी से कर दो. जल्दी से कर दो. Root 5.7 and root 5.6. क्या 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 बोला बेटा? Root 5.7 and root 5.6. Root 5.7 and root 5.6. Good. Anybody else? Anybody else? Sir, it can be 1.505005. Yeah, no. 1.505005 won't be because root 5 की जो value होती है बेटा वो 2 से ज्यादा होती है. जो root 5 की value होती है ना, root 5 की value कितनी होती है बच्चा? Root 5 की value is greater than 2, right? ओके, 2 से बड़ी होती है और 2.5 से छोटी होती है. इनफैक्ट रूट 6 की वैल्यू भी 2 से बड़ी होती है और 2.5 से छोटी होती है. समझ में आया? यस. तो यू कैन, ऑन द सेफ साइड यू कैन से रूट 5.1, रूट 5.2, रूट 5.11, root over 5.11, root over 5.112. लो यार, कितने irrational number चाहिए, लेते जाओ, लिखते जाओ. बस ध्यान रखना कि कोई ऐसा number excitement में आके मत लिख देना जो खुद ही एक perfect square हो. ठीक है ना? ऐसा number मत लिख देना root के sign के नीचे जो खुद ही एक perfect square हो. चलो आगे बढ़ते. Prove that root 3 is an irrational number. This is what we can do. ये हम लोग प्रीवियस जैसा सेम लॉजिक जो हम लोगों ने अप्लाई किया था रूट टू के लिए, द सेम लॉजिक वी कैन अप्लाई एंड द थिंग्स कैन बी डन. आगे बढ़ते हैं. रिप्रेजेंट स्क्वायर रूट 7.3 ऑन द नंबर लाइन. ये क्वेश्चन किसी ने किया है अभी तक? सर मुझे इसमें नहीं समझ आ रहा है कैसे करना है. नहीं समझ में आ रहा है कैसे करना है. अच्छा, और किसी ने? सर मैंने किया. ओके, आपको क्या नहीं समझ में आ रहा है ये बताइए. आपको क्या नहीं समझ में आ रहा था बेटा ये बताइए. आपने लास्ट वाली क्लास अटेंड की थी? जस्ट आई एम आस्किंग. यस सर. आपने की थी लास्ट वाली क्लास. सो जो अपन ने एक मेथड किया था जो अपन को रूट एक्स को रिप्रेजेंट करना था नंबर लाइन पे, दैट यू अंडरस्टूड? यस सर, समझ आ गया. द सेम मेथड इज टू बी अप्लाइड हियर.
वहां पे हमने सबसे पहले x यूनिट की लाइन खींची थी, यहाँ पे हम x प्लस यहाँ पे वो जो x होगा x की वैल्यू 7.3 होगी। अब 7 सेंटीमीटर 3 mm की ये लाइन तो हम लोग स्केल से खींच सकते हैं ना। कैन यू ड्रॉ ए लाइन हुज लेंथ इज 7.3 सेंटीमीटर, जस्ट टेल मी यस और नो। यू कैन ड्रॉ, ठीक है। तो दोज हु हैव नॉट ट्राइड दिस क्वेश्चन या जिनसे वो क्वेश्चन नहीं हुआ है, जस्ट सी दैट पार्ट वेयर आई हैव एक्सप्लेन्ड यू हाउ टू रिप्रेजेंट दिस रूट थ्री रूट एक्स ऑन द नंबर लाइन, सी दैट पार्ट एंड देन अगेन सॉल्व दिस क्वेश्चन, बिकॉज दिस क्वेश्चन मस्ट बी सॉल्व बाय यू ओनली। ये क्वेश्चन हो जाना चाहिए बट स्टिल यू गाइज आर नॉट एबल टू सॉल्व, देन डू टेल मी, आई विल सॉल्व इट फॉर यू। बट अगर आप लोगों ने नहीं किया है सॉल्व तो प्लीज सॉल्व कीजिए एक बार, क्योंकि दिस इज अ वेरी सिंपल क्वेश्चन, दिस इज जस्ट एन एप्लीकेशन ऑफ दैट पार्ट व्हिच वी डिड ऑन द लास्ट टर्न, राइट। सो देयर इज नथिंग टू एक्सप्लेन इन दिस क्वेश्चन, सो जस्ट डू इट वंस, इफ यू आर नॉट गेटिंग देन टेल मी, आई एम देयर टू हेल्प यू। बट द फर्स्ट थिंग इज द फर्स्ट स्टेप शुड बी टेकन बाय यू, एटलीस्ट आई शुड नो वेयर यू आर हैविंग प्रॉब्लम। I can't tell you blindly everything, right? कि ये मान के कि आपको सब चीजें आ रही हैं, मैं आपको सारी चीजें नहीं एक्सप्लेन कर सकता, पता चला आपको चीजें समझ में ही नहीं आई, दैट विल बी वेरी प्रॉब्लमेटिक। ओके चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। सो नाउ टिल नाउ वी हैव डन लॉट ऑफ थिंग्स, वी हैव डन रैशनल नंबर्स, इरेशनल नंबर्स, We started our journey with counting numbers and we reached up to rational numbers. अब एक ऐसी चीज है जो कि अब हम पढ़ने जा रहे हैं, and believe me, if you ask any ninth standard student, आप नहीं जो पास करके जो ninth से tenth में या tenth से eleventh में आगे जो जा चुके हैं, what is the most problematic? What was the most problematic part of your ninth class syllabus? तो वो दो चीजों का नाम लेते हैं। एक है triangles, जो हम आज से आने वाले एक दो महीने बाद पढ़ेंगे, और दूसरा है surds, जो हम आज पढ़ने जा रहे हैं। तो today we are going to start a very important topic, and the name of that topic is surds. ठीक है? Let us get started. मैंने although I said that it is very tough, but it is not. It is one of the easiest thing. मेरी बात सुनने की कोशिश करना, मेरी बात को समझने की कोशिश करना, जैसे जैसे बता रहा हूं वैसे वैसे करते जाना, I'll make your life easiest. ये topic आपके लिए सबसे आसान रहेगा। हाँ, बात नहीं मानोगे तो फिर I can't do anything. बात नहीं मानोगे तो कुछ नहीं कर सकता। चलो सबसे पहले बात करते हैं सर्ट्स होता क्या है। एक ऐसा रैशनल नंबर जो कि a रेज टू द पावर 1/n के फॉर्म में लिखा हो, इसको हम लोग सर्ट बोलते हैं। एक ऐसा इरेशनल नंबर, तो अगर मुझसे कोई पूछता है कि सर सर्ट क्या होता है, तो सबसे पहले मैं बोलूंगा कि सर्ड इज एन इरेशनल नंबर। व्हाट टाइप ऑफ इरेशनल नंबर? एन इरेशनल नंबर दैट इज रिटन इन द फॉर्म, एक ऐसा इरेशनल नंबर जो कि इस फॉर्म में लिखा हुआ है nth रूट ऑफ a इज कॉल्ड एज सर्ड। व्हाट इज ए सर्ड? Third is an irrational number. What type of irrational number? An irrational number that is written as nth root of a. अब ये जो चिड़िया जैसा जो साइन बना हुआ है, this sign. अब यहाँ पे इन साइंस का अलग अलग मतलब है, किस साइन का क्या मतलब है ये देख लेते हैं। ये जो साइन है, this is called as the radical sign. इस साइन को हम बोलते हैं रेडिकल साइन, एंड n इज कॉल्ड एज द ऑर्डर और द इंडेक्स ऑफ द सर्ड, एंड n इज कॉल्ड एज द इंडेक्स और द ऑर्डर ऑफ द सर्ड। ठीक है सर? सर्ड क्या हुआ? सर्ड एक इरेशनल नंबर है। कैसा इरेशनल नंबर है? विच इज रिटन एज nth रूट ऑफ n।
nth root of a, ठीक है, इसको हम ऐसा भी पढ़ते हैं, ये जो है, ये जो चीज लिखी हुई थी n उसके नीचे a, उसको हम a raised to the power 1 upon n भी बोलते हैं, इसको हम लोग a raised to the power 1 upon n भी बोलते हैं, where n is a natural number, I call it as a raised to the power 1 upon n, where n is a natural number, और इसको हम third बोलते हैं, ठीक है, और इसको हम read कैसे करते हैं, nth root of a, इसको हम रीड करते हैं nth रूट ऑफ a, जैसे मान लो a raised to the power 1 by 2 होता तो हम इसको बोलते हैं square root of a, अगर यहाँ पे a raised to the power 1 by 2 होता तो इसको हम बोलते हैं square root of a, अगर यहाँ पे a raised to the power 1 by 3 होता तो इसको मैं बोलता cube root of a, क्यूब रूट ऑफ ए, अगर यहाँ पे ए रेज टू दी पावर 1/100 होता तो इसको मैं बोलता 100th रूट ऑफ ए, ठीक है सर, अब सुनो फिर से समझ लो, क्योंकि सारी की सारी डिस्कशन का क्रक्स यहीं पर है, क्या है क्रक्स, सुनो फिर से, सर्ड क्या होता है, सर्ड एक इरेशनल नंबर होता है, कैसा इरेशनल नंबर, जो कि nth रूट ऑफ a के फॉर्म में लिखा हुआ हो, वेयर a इज कॉल्ड एज द रेडिकल साइन, और a जो है a इज कॉल्ड एज द रेडिकेंट, एंड a इज ऑलवेज अ रेशनल नंबर, a जो है वो हमेशा एक रेशनल नंबर होना चाहिए, अगर a एक रेशनल नंबर नहीं है तो ये नहीं हो पाएगा, a शुड ऑलवेज बी ए रेशनल नंबर, यहां से छोटी छोटी पॉइंट से, ये जो इतना सा डिस्टेंस है ना, ये जो एक पैराग्राफ है, इस एक पैराग्राफ में दुनिया भर के सवाल है, a is called as a rational number, a should always be a rational number, n should be a natural number, अब देखो सर यहां पे कई सारे सवाल आते हैं, अगर मैं आपसे पूछूं which of the following is a third, which of the following is a third, that is my question, अगर मैं आपसे ये बोलूं कि square root of 2 plus root 3 क्या ये सर्ड है, बताओ, स्क्वायर रूट ऑफ 2 प्लस रूट 3 इज दिस ए सर्ड, थिंक एंड टेल, यू कैन बी करेक्ट, यू कैन बी रॉन्ग आल्सो, यस सर, यू आर सेइंग दैट दिस इज ए सर्ड, ओके, एनीबॉडी एल्स हु इज सेइंग दैट दिस इज नॉट ए सर्ड, दिस इज नॉट ए सर्ड, नो सर, व्हाई सर, क्यों नहीं है सर ये सर्ड, क्यों नहीं है सर ये सर्ड, बताओ यार कुछ तो बताओ, गलत सही कुछ भी होगा, मैं इट इज बिकॉज रूट 3 इज एन इरेशनल गुड, इट इज नॉट ए सर्ड बिकॉज 2 प्लस रूट 3 इज एन इरेशनल नंबर, अभी अभी हम लोग देख कर आए हैं ना कि 2 प्लस रूट 3 जो होता है वो एक इरेशनल नंबर होता है, तो सर रूट ओवर 2 प्लस रूट 3 हाउ इट कैन बी ए रेशनल, हाउ इट कैन बी ए सर्ड, इट हैज टू बी दिस थिंग, इट शुड बी ए नॉन सर्ड, ये एक इरेशनल नंबर है, आई डोंट हैव एनी ऑब्जेक्शन विथ इट, बट दिस इज नॉट ए सर्ड, ऑल इरेशनल नंबर्स आर नॉट सर्ड, बट ए सर्ड इज एन इरेशनल नंबर, देखो ध्यान से, सर्ड की डेफिनेशन ही बोल रही है एन इरेशनल नंबर ऑफ द फॉर्म दिस, दे आर डिफरेंट टाइप ऑफ इरेशनल नंबर्स आर पॉसिबल, उन डिफरेंट टाइप ऑफ इरेशनल नंबर्स में से एक ऐसा इरेशनल नंबर जो कि ए रेज टू द पावर 1 अपॉन एन के फॉर्म में लिखा हुआ हो, दैट इरेशनल नंबर इज कॉल्ड एज अ सर्ड, एक और एग्जाम्पल देखे, दिमाग को घुमाने वाला एग्जाम्पल, ब्रेन टीजिंग एग्जाम्पल, चलो बताओ, अब जो नंबर लिखने जा रहा हूं, यू हैव टू टेल मी वेदर दिस नंबर इज ए सर्ड और नॉट, कौन सा नंबर लिखूं, मिल गया, 100th रूट ऑफ 1.41426 डॉट डॉट डॉट, चलो बताओ this number is a third or not a third, it is not a third, sir, सोच लो भाई, गलत मत बोलना,
हाँ सर, इट इज नॉट अ थर्ड. क्यों यार, ये तो थर्ड लग रहा है मेरे को यार. नहीं सर, बट 1.4126 इज नॉट अ रैशनल नंबर. यस आदि बताइए. सर 1.142 इज अंडर रूट 2 व्हिच इज नॉट अ रैशनल नंबर सर. नहीं सी, इट इज अंडर रूट 2 और नॉट, उसको छोड़ दो. दिस इज नॉट अंडर रूट 2, क्योंकि अंडर रूट 2 होता तो वहां पे हम अंडर रूट 2 लिखते. अगर आप ये बोल रहे हो कि सर 1.41, एक मिनट, देखो ये जो बोल रहे हैं, इफ आई एम टेकिंग इट एज अंडर रूट 2, उस केस में तो बेटा ये सर्ड बन गया. उस केस में यूजिंग द प्रॉपर्टी दिस विल बी 2 raised to the power 1/200, दैट बिकम्स अ सर्ड. बट दिस 1.41426 इज नॉट अंडर रूट 2. देखो ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस. हर जगह जहां पे 1.414 लिखा हुआ हो वहां पे आंख बंद करके रूट 2 नहीं लिखना है, अनलेस एंड अदरवाइज इट इज स्टेटेड. Please try to understand what I mean to say. You guys are raising very good points. Yes, Tanvay, just a minute. Let me explain him, then I'll talk to you, okay? Wherever 1.414 is written, you are not supposed to write root 2 there. Kyunki agar aap root 2 likhoge, to ek property jo ki hum log next class mein padhenge, uska use karke ye to ek cert ban jayega. उसका यूज करके एक सर्ट बन जाएगा. बट दिस इज नॉट ए सर्ट बिकॉज सर ये जो 1.41426 डॉट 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 है, दिस इज नॉट ए रेशनल नंबर, रादर दिस इज एन इरेशनल नंबर. और हमारी जो डेफिनेशन कहती है कि जो स्क्वायर रूट के अंदर जो नंबर लिखा हुआ है, इट शुड ऑलवेज बी ए रेशनल नंबर. ठीक है, this number should always be a rational number. चलिए हाँ तन्मय, अब आप बताइए क्या पूछ रहे हैं. नहीं सर, I was not asking anything. I was just telling that this is a non-terminating, non-recurring decimal expansion. So this is a non-terminating, non-repeating decimal expansion. That is, this is an irrational number. I have no objection with it. मैं तो बोल ही रहा हूँ कि this is an irrational number. लेकिन हमारी जो डेफिनेशन थी सर्ड की वो क्या थी, यहां पे मुझे एक रैशनल नंबर चाहिए. यहां मुझे एक रैशनल नंबर चाहिए, बल्कि मिल रहा है मुझे एक इरेशनल नंबर. इरेशनल नंबर मिल रहा तो ये क्या हुआ, ये सर्ड नहीं हुआ. एक और एग्जांपल करें दिमाग घुमाने वाला. यस सर. अनन्या एंड सौम्या आर इन क्लास और दे आर एब्सेंट टुडे. यस सर. Ananya, what happened this year? You are not replying. Is everything okay? Sir, I was replying. Achha, you were replying. I will give you two, three cases. (32^5) 6/9 (1/3) Then 1.333 (1/5) then kya 26/99 (2/3) then I am having 26.999 (5/3). ओके चलिए बताइए, ये 5/3 वाले लास्ट एग्जांपल को छोड़ दो, लीव दिस एग्जांपल. सर 32^5 इज अ रैशनल नंबर. इट इज अ रैशनल नंबर. ओके वेरी गुड. आगे बाकी सर 6/9 (1/3) is also a rational number. It is. No, this is a third or not a third? ये तो रैशनल नंबर है, ये तो समझ में आ गया कि सर ये तो एक रैशनल नंबर है, तो ये तो सर्ड हो ही नहीं सकता. 32^1/5 is a rational number, so it cannot be a third. What about these three? ये तीनों, पहले आपको ये बताना है कि तीनों रैशनल नंबर हैं कि इरेशनल नंबर हैं. You are saying that 6/9 (1/3) It is a rational number. So you are saying that this is not a third, right? Okay. Yes. What about 26 upon
हाँ बोलिए बोलिए बोलिए। हाँ सर 6/9 raised to 1/3 है ना क्वेश्चन में। हाँ हाँ सर, सर that won't be rational है। That won't be rational. I think. Why you think? Why you are not sure? Tell me something which about which you are sure. I want sure answers. And sir, yes, sir, I am sure this is not rational. It is irrational. This is an irrational number. चलो यहाँ तक तो बात आ गई. अब ये बताओ whether this is a third or not. Is this number a third? Yes, sir. Yes. This is a third. चलो ये तो हो गया third. आगे वाले numbers की बात करते हैं. 26/99 raised to the power 2/3. That's not a third. It's not a third. Why it is not a third? Sir, it is also rational. How it is rational? Sir, it can be divided by 3 into its simplest form. 3 into its simplest form. कैसे यार सिंपलेस्ट फॉर्म में डिवाइड एक मिनट लेट मी टॉक टू हिम कैसे यार सिंपलेस्ट फॉर्म में कैसे डिवाइड करेंगे बेटा एक बार बताएंगे दिस इज आल्सो नॉट ए रैशनल नंबर 26 सी फर्स्ट ऑफ ऑल यू डिड ए मिस्टेक दैट 26 इज नॉट डिविजिबल बाय 19 26 इज नॉट डिविजिबल बाय 3 इट इज 27 दैट इज डिविजिबल बाय 3 पहली चीज दूसरी चीज ये कि 26 अपॉन 99 इवन इफ इट इज डिविजिबल बाय 3 यहां पे डिविजिबल बाय 3 की बात नहीं हो रही है यहां पे रेज टू द पावर 2/3 की बात हो रही है ठीक है आई एक्सप्लेन दिस वंस मोर मुझे लगता है कि आप लोगों को जो 8th स्टैंडर्ड में जो हम लोगों ने स्क्वायर एंड स्क्वायर रूट्स पढ़े थे स्क्वायर तो आप लोगों का क्लियर है बट स्क्वायर रूट का कंसेप्ट या क्यूब रूट का कंसेप्ट भी आप लोगों का क्लियर नहीं है तो व्हेन आई विल डू डिस्कस दिस टॉपिक इन डिटेल इन द नेक्स्ट क्लास देन आई विल आल्सो ट्राई टू एक्सप्लेन दैट नाउ कम टू 1.333 raised to the power 1/5 इट्स बेटर वी शुड लीव दिस एग्जाम्पल इस एग्जाम्पल को छोड़ देते हैं Now tell me 1.333 raised to the power 1/5. 1.333... or you can say 1.3 raised to the power 1/5. Now tell me whether this number is a third or not. Sir, it's a third. It's a third. Yes. Okay. Yes, sir, it's a third. Why it is a third? I want to know the reason also. Why it is a third? Sir, it's not a third. It's not a third. Very good. Why it is not a third? Why it is not a third? Sir, because when we... Ek ek karke. Please. Haan. Because when we... Sir, because 1.33 when it is... Sir, 1.33 थर्ड होने के लिए या नहीं होने के लिए जो ब्रैकेट में जो नंबर लिखा होता है दैट नंबर शुड बी ए रैशनल नंबर अगर वो नंबर मेरा रैशनल नंबर है तो आंख बंद करके बोल दो कि भैया थर्ड है अगर वो नंबर मेरा रैशनल नंबर है और उसकी पावर अगर जैसे 32 raised to the power 1/5 इसको जब मैं सिंप्लीफाई कर रहा था तो मुझे एक रैशनल नंबर मिल रहा था तो दिस इज नॉट ए थर्ड बट यहाँ पे 1.3 bar कैन बी सिंप्लीफाइड एज 4/3 माय डियर फ्रेंड एंड 4/3 raised to the power 1/5 दिस इज अ थर्ड ठीक है चलो एक एग्जांपल और देता हूं एक एग्जांपल और पूछता हूं ऑल्दो द टाइम इज ऑलमोस्ट गॉन एक एग्जांपल लास्ट एग्जांपल हां 27/8 raised to the power 1/3 इज दिस नंबर अ थर्ड और नॉट सर इट इज अ थर्ड ओके इट इज Sir, it is a third. Sir, because, it is a third.
Yes, sir. It is a third. It sir, is a third. Sir. Yes. Sir. Okay. Sir, because it is not a third because it is equal to 3/2. So that's a rational number. That's a rational number. This number is equal sir, to so 3/2. This number is equal to 3/2 raised to the power 3 multiplied by 1/3. 3 से 3 cancel हो गया. Basically this number is equal to 3/2. ये property कहाँ से आई? ये बातें हम next turn पे करेंगे. लेकिन इतना हम 8th standard में सीख कर आते हैं. That is why I gave you the questions of this. इतनी चीजें हम 8th standard में सीख के आते हैं. तो this is a rational number and कोई भी रैशनल नंबर सर्ड तो नहीं होता है ना यार, ये तो बात हमें पता है. सो इट इज नॉट ए सर्ड, रादर इट इज ए रैशनल नंबर. सो विद दिस आई एम एंडिंग द क्लास. इन द नेक्स्ट क्लास वी विल डील विद सम फ्यू मोर थिंग्स.